नमस्कार, आप देख इंडिया टाइम न्यूज में आपका स्वागत। ब्रेकिंग न्यूज कन्नौज में स्कूल पढ़ने गई छात्रा अचानक ट्रेन के आगे कूदकर दी जान। छात्रा की मौत के बाद शहर में चर्चाओं का बाजार गर्म हुआ तो सामने कई बातें निकल कर आई, जिसमें पुलिस उसके स्कूल के बैग से 3 पेज का सुसाइड नोट मिलने पर राज सामने आ रहा है। जबकि छात्रा का पिता 3 युवकों पर गंभीर आरोप लगा रहा है, उसको छात्रा के मौत का जिम्मेदार मान रहा है। जबकि जनपद कन्नौज के शहर होली मोहल्ला रहने वाली संदीप शुक्ला की 18 वर्षीय बेटी हर्षिता शुक्ला शहर के एक डिग्री कॉलेज में बीए प्रथम वर्ष की छात्रा थी। शनिवार को वह कॉलेज पढ़ने गई थी। करीब 11 बजे कानपुर की ओर जा रही ट्रेन हॉर्न सुनकर वह कॉलेज से बाहर आ गई। कॉलेज के सामने ट्रेन के आगे कूदकर आत्महत्या कर ली। इससे सनसनी फैल गई। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर छानबीन के दौरान पुलिस स्कूल बैग में 3 पेज का सुसाइड नोट मिला। इसमें छात्रा ने लिखा है कि मैं मनचाही शादी करना चाहती थी लेकिन नहीं हुई, आज से आत्महत्या कर रही हूँ। प्रांजल मिश्रा, सुनील कुमार मिश्र का लड़का प्रसन्न मिश्रा वो इसके पीछे पड़ा था। सफेद अपाचे लेके 3 लड़के जाते थे उसके पीछे। गाड़ी का नंबर मुझको मालूम नहीं है। जब मैंने कसा मेरी लड़की कभी मोबाइल लेके कॉलेज जाती नहीं थी, ये मेरी हिदायत थी। और आकाश दीक्षित एक लड़का जो कि सोनू मोनू इत्र वाले पसड्डा के सामने है, उनका भांजा है। उसने इसको पटरी पे उठा के आज सुबह फेंका है। रात में उसकी मेरे पास कॉल आई थी कि अगर आप शादी नहीं करेंगे तो मैं कुछ भी कर सकता हूं। उसी ने मेरी लड़की को मारा है। सर, एक ट्रेन से छात्रा ने सुसाइड करने की कोशिश की थी और वो ख़त्म हो गई है, तो क्या मामला है सर? कोतवाली कन्नौज क्षेत्र में एक बीए फर्स्ट ईयर की छात्रा है और उसने आज ट्रेन के सामने कूद करके सुसाइड कर लिया। और सूचना पर वहाँ पर पुलिस गई है और पंचायतनामा किया गया है। उसके पास से सुसाइड नोट प्राप्त हुआ है, जिसमें इस ओर इशारा है कि उसका एक लड़के के साथ प्रेम संबंध था और परिवार इस बात से सहमत नहीं था कि उसका रिश्ता आगे बढ़े। तो इससे दुखी होकर के उसने दुखद निर्णय लिया है। जाँच चल रही है। सर, परिजनों का उल्टा आरोप है, तो उस पर पुलिस क्या कार्रवाई करेगी? सुसाइड नोट बहुत स्पष्ट है और बहुत एक्सटेंसिव है। उसमें काफ़ी 3-4 पेज में उसने अपनी सारी बात लिखी है। तो परिजन अगर कोई आरोप लेकर के आते हैं तो उसकी भी जांच की जाएगी। लेकिन उसमें जो पत्र प्राप्त हुआ है सुसाइड नोट, तो वो तो कुछ और ही कहानी बयां करता है।